हेलो ऑल ब्रदर फैमिली, मैं आप लोगों का कमल आनंद। सभी भाइयों को राम राम, अस्सलाम वालेकुम, वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। जय जवान जय किसान, जय भोलेनाथ की, चिंता नहीं किसी बात की। एक बार फिर हाजिर है आपका भाई, वादा को पूरा करता हुआ। जो मैंने वादा किया था कि अगला वीडियो होगा लाल गाड़ी पे, तो दोस्तों ये बन गई है लाल बुलबुल। और इसकी मैं डिस्क्रिप्शन दूंगा कि इसके अंदर हम लोगों ने क्या क्या किया है, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, ये हमारा एक दोस्त है जिसकी गाड़ी है, उसने लाके दी हमें। किस तरीके से हमने इसको बिना स्टार्ट हुई गाड़ी आई थी, हमने थ्री व्हीलर से उतारा। थ्री व्हीलर से उतारने के बाद हमने इसका काम शुरू किया। गाड़ी बिल्कुल ग्राउंड लेवल पे डिसमेंटल कर दी, पूरी गाड़ी रेडी करी। इस गाड़ी को रेडी किया उमेद और सोनू ने, ये दोनों यहाँ जो सेकंड फ्लोर है हमारा, जिसमें ये हम लोगों ने ये बुलेट वर्ल्ड शोरूम बनाया हुआ है, जिसके अंदर ये ऑपरेशन थिएटर इन गाड़ियों का बना रखा है। क्योंकि जब बात आती है ऑपरेशन थिएटर की, तो बात जरूर आती है डॉक्टर की। मैं दोस्तों बुलेट के लिए, मतलब जो मेरा प्यार है ना, वो इस तरीके का है कि मेरे लिए जैसे मरीज होता है ना, जिसका इलाज ना होता हो, और एक ऐसे डॉक्टर के पास पहुंच जाए जिसको पैसे की कोई कमी ना हो, लेकिन वो काम कर रहा हो शौक के लिए, तो वो डॉक्टर हूं मैं अपनी बुलेट के लिए। मैं जो ये मतलब बंद गाड़ियां आती हैं, जिसको हम लोग कई बार कह देते हैं डेड है, ये स्टार्ट नहीं हो रही है, तो उसके अंदर जान डालने का काम करता हूं। और जब जान डल जाती है तो गाड़ी की क्या टोन आती है दोस्तों, ये मैं आपको सुनाने जा रहा हूं। ये ओल्ड इंजन पूरा रेडी किया है हम लोगों ने। जैसे मैंने बताया कि हमारे यहाँ के जो सुपरवाइजर हैं मेन, उमेद भाई और सोनू भाई, ये देखिए दोस्तों, माइक साइलेंसर के पास ले जा रहा हूं। कोई भी आवाज इसकी गाड़ी में नहीं है, आप फील सुन सकते हैं। और ये सारी गाड़ी जो रेडी हुई, इसमें इंजन ओवरऑल हुआ, इसके अंदर पूरा ये जो आप ये देख रहे हैं क्रोम पार्ट सारा हुआ। आइए पहले मैं इसका लेआउट दिखाता हूं, उसके बाद मैं आपसे करूंगा और दो चार बातें आपके रूबरू। आपका भाई कमल आनंद। स्पोक्स व्हील, और ये मोपेड की तारों के नहीं बने हुए दोस्तों, ये बने हुए रॉयल एनफील्ड की वायर्स के, जिसको कराया गया मैट ब्लैक। ये हुआ है हाई क्वालिटी का पेंट, ये देखिए दोस्तों, और ये कितना शानदार लग रहा है। और बूम, और उसके बाद शॉकर्स के ऊपर डाल दिए गए रबड़, कि जिसका इसका जो फ्रंट लुक है वो आ जाए बड़ा शानदार। ये देखिए दोस्तों, और इसका फ्रंट जो मडगार्ड वो क्रोम होता है वैसे, लेकिन हमने अपनी खुशी के लिए, अपनी बुल को सजाने के लिए हमने कर दिया रेड, और ये लगा दिए नए तरीके के मोनोग्राम रॉयल एनफील्ड। और ये टैंक वही है, मीटर चेंज कर दिया, जिसमें आपको दिख रहा है 0001। अभी ये गाड़ी चली नहीं है, चलानी है हम लोगों ने। और उसके बाद अगर हम कहें बात सीट्स की, तो इसमें विंटेज सीट्स हैं दोस्तों। ये देखिए, बहुत हिट फिल्म हुई है शाहिद कपूर की, जिसका नाम था कबीर सिंह, तो कुछ उस तरीके की सीट्स की डिमांड थी भाई की, कस्टमर की। और अगर पिछला व्हील देखें तो देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है पिछला व्हील। इसका ये सेगमेंट जो है ना, ये वाला, ये कमाल है भाई, मतलब ऑसम आ रहा है। और इसके अंदर तो पूरा कैमरा दिखाई दे रहा है, क्योंकि पूरा क्रोम बफ हर एक चीज़ हुई है, इसका इंजन ओवरऑल हुआ है। अभी मैंने आपको दिखाया इसका लेफ्ट पोर्शन, अब दिखाने जा रहा हूं आपको इसका राइट पोर्शन कितना शानदार लग रहा है। सो दोस्तों, ये रही आपके सामने लाल परी। वाह क्या बात है, लाल परी रॉयल बुलेट में खड़ी।
और ये आप देख सकते हैं, इसका मैं पूरा लेआउट आपको दिखा ही रहा हूँ। और इसमें ना कुछ आपको लगेगा कि कलर चेंज है, कि कलर कईयों में शेड ऑरेंज आ रहा है, वो जस्ट कॉज ऑफ कैमरा उसकी वजह से आता है, लेकिन गाड़ी का कलर रेड ही है जो आरसी के ऊपर आता है, जो ओल्ड इलेक्ट्रा में आता था। इसके अंदर हमने ग्लिटर किया थोड़ा सा, इसको मेटालिक तरीके का इसको हमने टच दिया है पेंट में, तो वो थोड़ा सा जो है ना ग्लो करता है एज़ पर कस्टमर चॉइस। तो गाड़ी आपके सामने है दोस्तों, ये रही लाल परी। सो दोस्तों ये लाल परी हुई तैयार और अब ये चली जाएगी अपने घर। एक मुझे कमेंट्स मैंने पढ़े थे कि लास्ट वाली वीडियो में जो गाड़ी थी थंडरबर्ड जो हमने मॉडिफाइड की, उसका लेआउट नहीं दिखाया। एक छोटा सा क्लिपिंग मैंने अपने फ़ोन से बनाया था, देखिए कि उसका लेआउट राइट लेफ्ट से वो कैसी लग रही है। आपने देखा कि वो गाड़ी कैसी लग रही है। इसके बाद एक वाइट कलर की HR35 हमारे दोस्त हैं, वो भी गाड़ी हमने रेडी करी, वो भी देखिए कि एक्सेसरीज करके और वो गाड़ी हमने पेंट जॉब किया, वो कैसी लग रही है। वो भी आप एक बार गाड़ी का लेआउट देखिए कि ये भी इस तरीके की भी सिंपल मॉडिफिकेशन हम लोगों ने की हुई है। इसके ऊपर कितना खर्चा आया, इसका बहुत ज़्यादा जो है कमेंट्स आएंगे। इसका पूरा इंजन ओवरऑल हुआ है दोस्तों, एक एक मतलब जिसको कहते हैं ना एक एक चीज़ रॉयल एनफील्ड की जेन्युइन डली है, और पूरा पेंट जॉब होके ये नियर अबाउट 70 के आसपास इसका टोटल खर्चा आता है। अगर हम इसके अंदर पूरा सामान डालें, नए टायर डालें, साइलेंसर डालें, मतलब एवरीथिंग, कुछ भी ऐसी चीज़ नहीं है जो हमने इसमें इंजन में चेंज ना की हो, क्योंकि गियरबॉक्स में भी जो था ये बंद था। जैसे आपने गाड़ी देखी कि 3 व्हीलर से उतरी है, एक बड़े ट्रक में आई थी और उसके बाद ये हमने पूरी गाड़ी रीस्टोर करी है, और रीस्टोर के बाद आप इसकी लुक देख रहे हैं कि बिल्कुल शोरूम कंडीशन की हो गई है। 2003-2004 मॉडल इलेक्ट्रा है, ओल्ड वाली, और उस बच्चे ने अपने दिल से ये गाड़ी तैयार कराई है। और मुझे 1-2 कमेंट्स के रिप्लाई देने हैं जिसमें लिखा था कि इलीगल मॉडिफिकेशन जो बेंगलोर वाले ने कराई। भाई, जिसने अपने छोटे से कस्बे में गाड़ी चलानी होती है वो किसी भी तरीके से मॉडिफाइड करवाए, उसका वहाँ पे रुतबा होता है। छोटे शहरों में रुतबा होता है कि पुलिस वाले या ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट इतनी जल्दी मॉडिफाइड बुलेट्स या किसी और गाड़ी पे या इंपोर्टेड गाड़ियों पे या जीप के ऊपर, या जो लोग पंजाब में हमारे जैसे जो जट हैं जो चलाते हैं, उनको कोई इतनी आसानी से नहीं रोकता है, क्योंकि वहाँ तो मतलब बंदे की इज्जत है। शहरों के अंदर अगर आप इलीगल मॉडिफिकेशन कराते हैं तो आपको बहुत ज्यादा ही प्रॉब्लम आती है। सो दोस्तों एक गाड़ी और होने जा रही है डिलीवर। बाय चांस हम शूट कर रहे थे, दिमांशु आ गया, पीयूष आ गया, जिनकी है 500 स्टैंडर्ड 2,28,000 की गाड़ी। आपको कितने की मिली भाई? 1,70,000 1,70,000 58,000 रुपए का डिस्काउंट। बहुत मुश्किल है दोस्तों, बहुत मुश्किल है अपनी परिवार के लिए काम करना। भाई ने गाड़ी ली 1,70,000 की, नंबर इसका ऑलरेडी आ चुका है, रजिस्टर्ड हो चुकी है, 20 नंबर फॉर्म हो गया, आज ये लेने आया गाड़ी। तो मैंने जो हम वीडियो में दिखा रहे हैं कि ये आज हमारे यहाँ से डिस्पैच होके जा रही है, मतलब डिलीवरी हो रही है। और ये हमारा जो हीरो है, देखो जरा इसकी शक्ल देखो कितनी सोहनी साटा मुंडा है, दिपांशु अरोड़ा, और हमारा पीयूष, ये दोनों भाई चलाएंगे और पीछे बंदी भी बिठाएंगे। मुझसे वादा किया है कि भैया बुलेट बंदी के चक्कर में नहीं है, अलॉय व्हील्स डाले हैं, हेडलाइट्स लगाए हैं, और ये छोटी छोटी मॉडिफिकेशन इन्होंने करवाई। और इसमें जो है मैंने इनको मना किया और कुछ नहीं करवाना है। ब्लैक कलर का स्टेनलेस स्टील लेग गार्ड लगाया, मतलब बड़ी छोटी छोटी चीजें करके दी हैं हम लोगों ने। और ये गाड़ी आज दिन है 19 दिसंबर 2019, वाओ 19/12/19 ये गाड़ी डिलीवरी होने जा रही है। तो दिपांशु, मेरी तरफ से बहुत बहुत मुबारकबाद है। सबसे पहली बात है कि आपने हम पे फेथ किया, नहीं तो आज के जमाने में कोई भी फेथ नहीं करता। 1,70,000 की पेमेंट थी, भाई ने 1,71,000 डाल रखे हैं। नहीं भैया रखो, कोई बात नहीं, हम जब एक्सेसरीज करवाएंगे तो देख लेंगे। और पीयूष तेरा भी भाई बहुत बहुत शुक्रिया है। और ये बुलेट तुम्हारे पास है, इसको जितना हो सके ध्यान से चलाना। पहले 2,000 किलोमीटर 30, 35, 40, 50, 60 की स्पीड पे, उसके बाद ये भूल गएगी कि बताओ कहाँ चल लेके चलना है। ठीक है, आप कुछ कहना चाहेंगे रॉयल बुलेट फैमिली से? बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था यहाँ से बाइक लेने का, और बहुत कोऑपरेटिव थे भैया भी, हादी भैया भी।
दोनों ने बहुत हेल्प करी। जब भी फोन करते हैं तो हमेशा वो अटेंड भी करते हैं और व्हाट्सएप वगैरह पे भी रेगुलर वो अपडेट देते रहते थे कि ये आपकी बाइक का इंश्योरेंस आ गया है। और बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था मतलब। और साथ में मेरे को जेन्युइन भी लगा बहुत। ये एसेसरीज वगैरह जहाँ से लगवाई बाहर मार्केट में मैंने पता करा था तो काफी ज्यादा प्राइस वगैरह वो ज्यादा लेते हैं। और लेकिन यहाँ पे भैया का भरोसा जो दिखा वो पॉइंट पॉइंट था। 500 सीसी आज मुझे कोई कंपनी से आया था, वो मांग रहा है कि 4 गाड़ियां दे दो। अब हमारे पास एक स्टैंडर्ड एक क्लासिक बची है जो कि आपके नाम होके और 5 साल के इंश्योरेंस के साथ मिलेगी। अदरवाइज सारी की सारी गाड़ियां हो चुकी हैं खत्म, हो चुकी हैं फिनिश। सो दोस्तों मैं इन दोनों की तरफ से भी रॉयल ब्लड फैमिली का कहूंगा थैंक्स कि आप लोग इतना प्यार करते हैं। थैंक यू हिमांशु भाई, पीयूष भाई, ऑल द बेस्ट। जाते जाते आप लोगों से विदा लेने से पहले मैं आपको बता दूं 25 दिसंबर, जी हाँ 25 दिसंबर को माँ वैष्णो देवी दरबार कटरा में माता रानी की चौकी का आयोजन हम लोग पूरा परिवार करते हैं, जिसमें हमारा पूरा परिवार तो होता है, 150-200 आदमी दिल्ली से जाते हैं और JNK से भी मेरे दोस्त आते हैं, मेरे भाई आते हैं, बहनें आती हैं, कुछ लोग पंजाब से भी आते हैं, कुछ लोग मुंबई से भी आते हैं, राजस्थान से भी आते हैं। तो इस साल भी 25 दिसंबर दिन है बुधवार का और जो वेन्यू है वो है मेन चौक कटरा माँ वैष्णो देवी दरबार JNK जम्मू कश्मीर। सो दोस्तों जो करते हैं ना कमल भाई से प्यार और जो रहते हैं जम्मू कश्मीर या उधमपुर या उसके आसपास एरिया में, जो आ सकते हैं वो ज़रूर आइए और भंडारा मेरे साथ कीजिए, माता रानी का गुणगान करेंगे, खूब एंजॉय करेंगे, सारा परिवार मिलेगा। मुझे भी अच्छा लगेगा कि मेरी रॉयल ब्लड फैमिली से JNK से, जम्मू से या श्रीनगर से या उधमपुर से जो आप आएँ वो ज़रूर आएँ। मैं उनको मतलब दोनों हाथ जोड़ के उनको तहे दिल से वेलकम करता हूँ। उनका इनविटेशन मैं दे रहा हूँ कि 25 दिसंबर 2019 दिन बुधवार मेन चौक कटरा बस स्टैंड पे चौकी होगी, मतलब गुणगान होगा माता रानी का, मैं करूँगा और उसके बाद भंडारा होगा जो सभी मिलके वहाँ पर हम लोग भंडारा करेंगे, मतलब भोजन करेंगे माता रानी का दिया हुआ, क्योंकि सब कुछ दिया ऊपर वाले का है। तो आज की इस वीडियो से मैं लेता हूँ विदा। कैसी लगी गाड़ी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और अगर अच्छी लगी तो लाइक का बटन दबा दें और हो सके तो वीडियो को शेयर तब कीजिएगा जब आपको अच्छी लगे, क्योंकि सब्सक्राइबर बढ़ाना और ये सब कुछ करना मोटो नहीं, मेरा मोटो है अपने परिवार को बड़ा करना, उसको आगे पहुंचाना और कुछ इस तरीके का काम करना कि जिससे आपकी इज्जत बरकरार रहे। जाते जाते सभी भाइयों को, पूरी रॉयल ब्लड फैमिली को वंदे मातरम, जय हिंद, सलाम।